हेलो गाइस, क्या आपको भी ये इस टाइप की नॉइज़ी साउंड आ रही है? तो मैं बताऊंगा इसको नॉइज़ी साउंड को कैसे क्लियर करना है। आपको फर्स्टली यहाँ पे आपको ये दिख रहा होगा स्पीकर का, इस पर आप राइट क्लिक करके साउंड पे आ जाइए एंड देन रिकॉर्डिंग्स पे जाइए एंड यहाँ पे आपको माइक्रोफोन शो हो रहा होगा, माइक्रोफोन पे क्लिक करिए एंड देन आपको इन्हेंसमेंट का ऑप्शन दिखा रहा होगा। और अगर आपको इन्हेंसमेंट का ऑप्शन नहीं दिख रहा है तो मैं भी आपको आगे बताऊंगा कि इसको लाना कैसे। आप यहाँ पे सिंपली नॉइज़ पे क्लिक करके इसको ओके कर दीजिए, ठीक है। अगर आपका इन्हांसमेंट का ऑप्शन नहीं आ रहा है तो आपको यहाँ पे दो चीज़ करने पड़ेंगे। आपको फर्स्टली यहाँ पे ड्राइवर बूस्टर नाम का ऐप है, इससे आपको अपना ड्राइवर अपडेट करना पड़ेगा। आप ये वाला ऐप एक्चुअली में पैसे का, बट मेरे पे यहाँ पे प्रो वाला वर्जन है जो मैं आपको अपने टेलीग्राम पे प्रोवाइड कर दूंगा, जिससे आपको बहुत ईजिली आप इसको एंड अपने ड्राइवर को अपडेट कर पाएंगे। वेबसाइट के थ्रू कर सकते हैं बट उसमें बहुत टाइम लगता है एंड उसमें बहुत दिक्कत आती है। मैंने खुद फेस किया, इसलिए मैं सलाह दूंगा कि इससे करिए क्योंकि ये बहुत सिंपल है। आप यहाँ पे देखिए मेरा सारा अप टू डेटेड है, ठीक है। तो मेरे में करने की जरूरत नहीं है। आप में जो जो अपडेट मांगेगा आप इसको फर्स्टली सारा कंप्लीट कर लीजिएगा अपडेट। आप मेनली इसका, मैं बता रहा हूँ कि आपको साउंड की प्रॉब्लम यहाँ से होती है, इनहेंसमेंट नहीं आ रहा, तो ये जो आपका रियल टैग दिख रहा है, रियल टैग ऑडियो, इसको आपको पहले ही आपको इसको अपडेट करना है। देन आप, मतलब मैं तो बोलूँगा इसको पूरे जितने भी आपको दिखा सो रहा होगा अपडेट करने के लिए सारा कर लीजिएगा, ठीक है। एंड देन इसको ना आप अपडेट करने के बाद आपको रीस्टार्ट का ऑप्शन देगा, ठीक है। तो रीस्टार्ट करने से पहले आप, मैं चाहता हूँ कि मतलब कि कई बार होता है ऑटोमेटिकली हो जाता है, कई बार नहीं होता है। तो आपको पहले डिवाइस मैनेजर में आना है, ठीक है। डिवाइस मैनेजर में आ करके आपको सिंपली ये साउंड, वीडियो एंड गेम्स कंट्रोलर, इस पर डबल क्लिक करके यहाँ पे दिख रहा होगा आपको तीनों चीज़, ठीक है। तो अब आपको ये तीनों चीज़ आप कर सकते हैं चाहो तो, लेकिन मैं बोलूँगा रियल टैग को मस्ट है कि आप रियल टैग में करिए। आप रियल टैग में जाइए पहले डबल क्लिक करके एंड देन ड्राइवर आपको शो हो रहा होगा, ड्राइवर पे क्लिक करिए। यहाँ पे अपडेट ड्राइवर शो हो रहा होगा, अपडेट ड्राइवर पे क्लिक कीजिए। देन यहाँ पे आपको दो ऑप्शन देगा, यहाँ पे आपको ब्राउज माई कंप्यूटर को ड्राइवर्स दिख रहा है, इस पर जाइए एंड लेट मी पिक फ्रॉम अ लिस्ट ऑफ अवेलेबल ऑन माई कंप्यूटर पे क्लिक करिए। देन आपको यहाँ पे से आपको चूज करना होगा, आपने मतलब कि अभी अपडेट किया होगा तो कई बार होता है ऑटोमेटिकली रीस्टार्ट के बाद हो जाता है, लेकिन कई बार ये होता है कि वो नहीं लेते। तो आपको यहाँ पर रियल टाइम ये देखिए, जैसे कि ये 24/11/2020 ये लेटेस्ट है, इससे पहले 2019 वाला था। और ये जो मेरे में पड़ा हुआ है जो विंडो के साथ है वो शायद पुराना था काफ़ी, वो ये नहीं था। तो आपको इस पे चेक करके आपको नेक्स्ट करेगा, आपका हो जाएगा। मेरा हो चुका है एक्चुअली, मैंने 2 बार कर चुका है, इसलिए मैं तीसरी बार नहीं करना चाहता क्योंकि मेरे को फिर से इसको अनइंस्टॉल करना पड़ेगा, तो बहुत ज़्यादा होगा। आप ये करिए, आपका मैं श्योर हूँ कि आपका ये प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी और आपको इन्हेंसमेंट का ऑप्शन मिल जाएगा। और आपको इन्हेंसमेंट का जब ऑप्शन मिल जाएगा तो आप सिंपली आप चाहिए एंड इन्हेंसमेंट में जाइए एंड नॉइस कैंसलेशन का कर दीजिए। बाकी बीम, अगर आवाज़ आपको थोड़ी और क्लियर बीम कर लीजिएगा। और इको करनी है, अगर आपको इको साउंड्स थोड़े मतलब फेस कर रहे हो तो आप इको भी कर सकते हैं, बट मेरे को उतना प्रॉब्लम नहीं है तो मैं नॉइजी सप्रेशन करता हूँ बस। ओके, आई होप कि आपका प्रॉब्लम सॉल्व हो गया होगा। थैंक यू, बाय।